अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? मेरे सब ठीक होंगे। दिस इज अदनान अफजल, वेलकम बैक दोस्तों आपका इस चैनल में। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि हम अपनी ऑडियो को बेहतरीन तरीके से कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस तरह के महंगे जो माइक हैं वो खरीदने की आपको जरूरत नहीं है। आप ये जस्ट अपने फोन से वीडियो रिकॉर्ड करें या कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करें। आपको एक वेबसाइट का बताऊंगा, आपने जस्ट वहां पे जाके अपनी ऑडियो पेस्ट कर देनी है और आपकी जो प्रोफेशनल जैसे माइक से आवाज रिकॉर्ड होती है ऐसे आवाज रिकॉर्ड हो जाएगी आपकी, और जो नॉइस वगैरह है, शोर वगैरह है, बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, वहां पे मैं आपको ये सारा प्रोसीजर समझाता हूँ। तो वीडियो स्किप मत करें, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा ताकि कोई वीडियो का अहम पार्ट मिस ना हो जाए। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। दोस्तों ये आ गया मोबाइल की स्क्रीन पे। आपने क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। यहाँ पे लिखना है अडोबी साउंड इनहैंसर। यहाँ पे पहले नंबर पे आपको क्लिक कर देना है अडोबी पॉडकास्ट पे। ये थोड़ा सा वेट लेगा। अपनी आईडी लगा के इसे यहाँ पे साइन अप करें या साइन इन करें। यहाँ से फिर फाइल सेलेक्ट करें अपनी। ये देखें, ये ऑडियो फाइल है, ये मैंने सेलेक्ट कर ली। तो दोस्तों ये थोड़ी देर लेगा, उसके बाद ये 5-10 मिनट भी ले सकता है। जितनी ज़्यादा लंबी आपकी वीडियो होगी ये उतना ज़्यादा लंबा टाइम लेगा। अगर छोटी वीडियो है तो 2-4 मिनट ये इजीली ले लेगा। लो दोस्तों ये हो गया है। ऐसे अब आपके ये प्ले वाला बटन आ जाएगा। अगर आपने डाउनलोड करना है तो आपने डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो ये आपकी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। ये मैंने डाउनलोड पे पहले ही लगा दी हुई है, तो मैं कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, ये मैं आपको सुना देता हूँ कि वॉइस पहले कैसी होती है और बाद में कैसी होती है। ठीक है, I'm in a conference room with the window open. ये देखिए, ये पहले की आवाज़ है और ये अब की आवाज़ है। Pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. देखिए नॉइस बिल्कुल रिमूव हो जाती है। अडोबी पॉडकास्ट है, ये भी बीटा वर्जन में चल रहा है, तो इसे ट्राई करें और अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बनाएं। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।